देखिए वॉशिंग मशीन के स्पिन टब में स्पिन ड्रम लगाया जाता है और स्पिन ड्रम को आप लगा लेंगे। लगाइए, देखते हैं कैसे आप लगाएंगे। स्पिन ड्रम में देखिए छोटे छोटे छिद्र इसमें बने हुए हैं, जिससे कपड़ों के अंदर का पानी जो है ये बाहर निकाल देता है, जिससे कपड़े सूख जाते हैं। और स्पिन ड्रम को लगाने के लिए सबसे बड़ी सावधानी इसमें ये बरतनी पड़ती है कि इसके नीचे एक रबड़ का बफर लगा होता है और वो बफर कट जाने से स्पिन मोटर पे सीधे पानी जाता है, जिससे स्पिन मोटर हमारा जल सकता है। देखिए इतना आसानी से ये इसको लगा दिए हैं। लगाने में तो दिक्कत होती ही है, लेकिन इनको जो है थोड़ा तजुर्बा हो गया है तो ये लगा दिए हैं। इस तरह से एक एक पार्ट की फिटिंग इन्हीं लोगों के द्वारा हम करवा दिए हैं। तो ये मशीन अभी चालू करके चेक किया जाएगा।